यार, क्या सिर्फ मुझे ही नहीं पता था कि पेट्स को डिवर्म करना इतना आसान हो सकता है? देखो, सबसे पहले तो एक अच्छी सी डिवर्मिंग दवा लो, जैसे कि पिराजिक्यूंटल। ये तो तुम्हारे पेट्स के कीड़ों को भगाने में नंबर 1 है। बस इसे सही डोज में अपने पेट्स को देना है। अब बात करते हैं उनके लीवर की। लीवर का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। कोई अच्छा सा लीवर टॉनिक इस्तेमाल करो ताकि उनका लीवर मस्त रहे। सुबह के वक्त डिगिटोन सिरप देना, इससे उनका डाइजेशन ठीक रहेगा और एनर्जी भी मिलेगी। शाम को जिपविट सिरप देना, ये तो उनकी पूरी हेल्थ सुधारेगा और इम्यूनिटी को भी बूस्ट करेगा। तो बस ये रहे वो 4 आसान स्टेप्स: पिराजिक्यूंटल, लीवर टॉनिक, सुबह डिगिटोन सिरप और शाम को जिपविट सिरप। तुम्हारे पेट्स रहेंगे हेल्दी, खुश और एक्टिव। और हाँ, रेगुलर डीप याद रखना, हेल्दी पेट मतलब खुश पेट। अब तुम भी ट्राई करो और अपने पेट्स को दो एक हेल्दी और खुशहाल जिंदगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और ऐसे ही मजेदार टिप्स के लिए